पढ़ो मेरे साथ। इस गतिविधि से बच्चे पहले मदद से और फिर खुद से पढ़ना सीखेंगे। हेलो दोस्तों, आज मुझे मम्मी ने एक पाठ पढ़ने के लिए कहा है। क्या तुम भी मेरे साथ पढ़ोगे? चलो साथ में पढ़ते हैं। पाठ का नाम है हमारी नाव। पहले मैं पढ़ूंगी और फिर मेरे पीछे पीछे तुम भी पढ़ो। मीना, राजू और सारा खेल रहे थे। तेज बारिश होने लगी। सब का ग जा की नाव बनाने भागी। कागज की नाव बना कर सब लेकर आए। सबने मिला कर अपनी नाव बारिश में चलाई। अब मम्मी को हम सब पढ़कर सुनाते हैं। अरे वाह, सबने अच्छा पढ़ा। और हाँ, कार्य को पूरा करने के बाद बच्चों के कार्य की तस्वीर या वीडियो ग्रुप पर भेजें।